चांद गिरन और सूरज गिरन के इम्पैक्ट की भी बात करेंगे लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ माह रमजान की कुछ डिस्कशन आज पहले कर लें इस माह को जया ना होने दें जो कुछ है उसमें जिक्र फरमाया कि तो बदबक है वो शख्स जो इस महीने को पाए और अपने गुनाहों की बचिश न करवा सके इस महीने को कैश कराए हमें पूरे साल की अपनी कीमत लगवानी होती है तो बड़ा इख्तियार करो तो यानी कि जिससे खुदा ने रोका रुक जाओ आग रातों में का करें। अपने अगले साल की तकदीर बदलना चाहते है तो ये महीना आपके लिए चांद गिरन और सूरज गिरहन जो है वो इस बार तीन बलूज को फायदा देने वाला है तीन बलूज को मैं समझ आता चलें इसका जिक्र कर दे

इस माँ को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खुतबा शबानी है उसमें जिक्र फ़रमाया कि बदबخت है वो शख्स जो इस महीने को पाए और अपने गुनाहों की बखशिश ना करवा सके तो मैं समझता हूँ कि इस महीने को कैश कराएं ये महीना हर बार आपकी ज़िंदगी में आपको एक नए लेवल पे ले जाता है इसमें आप शब कदर में अपनी ज़िंदगी की कदरें तय करवाते हैं दूसरा इसमें ये होता है कि आपने पूरे साल की अपनी कीमत लगवानी होती है कि ये तो कदर जो है वो कदर की रात वो कदर वैल्यू से है और वैल्यू का मतलब है आप अपनी वैल्यू जो है कितनी लगवा लेते हैं उस रात में जाग कर तो मैं समझता हूँ एक तो ताक रात है जाग के गुजारे और दूसरा जो स्पेशली इस महीने में अहतमाम करने का है एक दफ़ा हजरत अली शेर खुदा ने पूछा नबी पाक वसल्लम से क्या आप बताएं कि इस महीने या रसल्ला कौन सा अमल सबसे ज्यादा मकबूल है तो आपने फरमाया कि जिन चीज़ों से खुदा ने रोका उनसे रुक जाओ यानी कि वरा इख्तियार करो और ये तो अमूमी हम काफ़ी प्रोग्राम्स में भी शायद इसका जिक्र कर चुके हैं कि वरा कहते हैं कि किसी भी खुदा के रोके हुए से रुक जाने को कि वरा इख्तियार करो यानि कि जिससे खुदा ने रोका रुक जाओ हम समझते हैं कि हम वजीफे करेंगे इस, मतलब तस्वीर करेंगे तो उससे कुछ हासिल होगा हालांकि रिवायात में मिलता है कि अगर खुदा के यहाँ कुछ खास चाहिए हो तो जिन बातों से अल्लाह ताला ने आपको मना फरमाया उनसे रुक जाओ तो फिर उसके हाथ से जो भी ले लो तो मैं समझता तो किसी भी वजायफ की बुनियाद या किसी भी आपके जिंदगी में कुछ गेंद करने की बुनियाद ऊपर हेज गाल ये खुदा की रोकी हुई चीजों से रुक जाना है इसके बाद ही आप जैसे कहते हैं आप ना करें कोई भी वजीफा ना करें कुछ और सिर्फ जिन बातों से खुदा ने रोका उनसे रुक जाए और खुदा से मांग ले मांगने का तरीक़ा आना चाहिए कि उसकी सिफात के वसीले से मांगें और जैसे हमने जिक्र भी किया कि आगे इन कोशिश करेंगे कि इसमें भी शेयर कर लें और ताक रातों में दुआ जोशन कबीर का खसूस एहतमाम करें कि उसमें अल्लाह तला की एक हज़ार सिफात से उसको पुकारा जाता है उस रात में मैं समझता तो हूँ बहुत, बहुत बेहतरीन अमल है उसके जरिए इस माह मुबारक रमज़ान को आप अच्छे तरीके से कैश करवा सकते हैं और मैं समझता हूँ इसकी दलील के लिए आम सी बात सिर्फ एक बता दूँ कि वो मस्जिद हैं जिनमें कभी कोई तादाद नहीं होती इन इस महीने में कैसे तादाद हो जाती है यानी कि आपके घर मेरे घर तो मेरी मर्ज़ी के बगैर कोई नहीं आ सकता तो डेफिनेटली खुदा का करम है कि वो उन लोगों को भी अपने घर आने का मौका देता है जिनको पूरा साल मौका नहीं देता तो बस इसी से ही समझ लें कि इस माह मुबारक की रहमतें और बरकतें दूसरा एक कोशिश करें कि इस माह मुबारक में आप लोग तहजद में सौ दफा सूरत अखलास को पूरा करें आठ रकात में सौ दफा सूरत अखलास को पूरा करें और जो लोग अमूमन पेशेंट्स हैं जादूस आयाटिस्ट एक या कोई भी तो उनको बड़ी सपोर्ट मिल सकती है जो दुआकाब का मेरा मल कर रहे हैं उसके साथ साथ मतलब चल रहे हैं तो उनको चाहिए कि इस माह मुबारिक में इसकी तादाद को मजीद बढ़ा के ज्यादा से ज्यादा फ़ायदा ले रहे क्योंकि ये महीना आ, उस तरीके से जैसे कहते हैं ना कि शयातीन की क़ुत को कमजोर कर देता है तीसरी एक मिस्टेक है जो अमूमन लोग हमारे माशरे में आम है उस पर बात करनी जरूरी है कि माह रमजान कहना चाहिए शाह रमजान कहना चाहिए रमज़ान का महीना कहना चाहिए लेकिन जो रमज़ान रमजान अकेला यूज करते हैं ये अल्लाह ताला का ख़ास नाम है इसको अल्लाह ताला ने अपना महीना है अपने ही खास नाम से मंसूब किया है तो वो आप जब कहते हैं रमज़ान आ गया रमज़ान चला गया तो मतलब होता है अल्लाह आ गया अल्लाह चला गया आपको कहना है अल्लाह का महीना आ गया या माह खुदा कह लें इसको कुछ भी कह लें लेकिन अकेला रमजान ना कहा करें माह रमज़ान शाह रमजान रमज़ान का महीना ये एहतियात करें क्योंकि ये बड़ी अनजाने में हम बड़ी मिस्टेक कर जाते हैं दूसरा इस माह का जो एक्चुअल जैसे कहते हैं ना चार में वो ये है कि आपको एक्सपोर्ट मिलती है जो लोग रूहानी दुनिया में कोई अमाल हैं उनको ये बहुत अच्छा है और जिंदगी के जितने भी आप क्राइसिस में फंसे हुए हैं मैं समझता हूँ कि इस महीने अगर आप वाकई अपने अगले साल की तकदीर बदलना चाहते हैं तो ये महीना आपके लिए इसमें क्योंकि आप गुनाह पूरे बख्शवा सकते हैं अपने ज्यादा से ज्यादा इबादत का सवाब ले सकते हैं इसमें दुरूद की कसरत का एहतमाम करें और दुरूद चलते फिरते ना पढ़ा करें को मैं बता चुका हूँ बैठ के पढ़ा करें जैसे नमाज में पढ़वाया गया आपको इसी तरीके से इसका हमेशा बावजूद होके बैठ के एहतमाम करें दूसरा एक अगर कोई इसको ज्यादा जैसे कहते हैं इंजॉय करना चाहते हैं तर्जमा शुरू करें समझने का महीना कुरान का महीना दो आयतें क्यों नहीं एक रकू क्यों नहीं लेकिन ये रट्टे से बाहर निकल है ये सवाब बड़े ले लिए हैं थोड़ा सा खुदा और उसके पैगाम को समझने की भी मुझे लगता है अफसाई करनी चाहिए ताकि ज़िंदगी में कोई ज़्यादा बेहतर उसके असर हम जैसे कहते हैं ना ले सकें और इसके साथ अब बात करेंगे कि जो चांद गिरन और सूरज गिरहन जो है वो इस बार किन बलूज को फायदा देने वाला है किन बलूज के लिए जो है साबित होगा देखें अमूमन आपको लगता है चांद गिरन और सूरज गिरहन नेगेटिव होते हैं नेगेटिव इम्पैक्ट देते हैं लेकिन कुछ अहर दफ़ा ऐसा नहीं होता कुछ ऐसी डिग्रीज़ पे किसी कुछ प्लान के वो होते हैं जहां उनको फायदा भी मिल जाता है तो चांद गिरन और सूरज गिरहन चांद गिरन पच्चीस मार्च का जो लग रहा है उसके बाद सूरज गिरहन होगा आठ आठ अप्रैल को तो चांद गिरहन पे अभी डिटेल से बात कर लेते हैं कि एरीज जो बड़ा बड़ा गिला करते रहते हैं जी एरीज के लिए कुछ अच्छा नहीं तो समझ लें कि पच्चीस मार्च के बाद एरीज के लिए बहुत अच्छा होगा फंसे हुए काम सबसे पहले तो एरीज के हो जाएंगे प्रॉपर्टी गाड़ी हो सकता है कि कोई खरीद खरीदो फ्रोक़ का भी सबाब बने और इसी तरीके से अगर हैप्पी मैरिड लाइफ इंजॉय करेंगे शादीशुदा हैं तो और इसी के साथ साथ अगर मतलब जैसे कहते हैं कि फिनंशली बहुत बेहतर होने के चांसेस होंगे कोई नए सोर्सेस बन सकते हैं सेल्फ कॉन्फिडेंस में इजाफा होगा कई जरा आमदनी के हो सकता है इनके इजाफे मुमकिन है तो ये एरीज का मैं समझता हूँ चांद के, के बाद एरीज़ को जो फायदा होना है एक एरीज है एक एरीज़ दूसरा को जॉब प्लेस पे फायदा होगा वर्किंग एनवायरमेंट बहुत ज्यादा इनको कोपरेटिव मिलेगा सफर कर सकते हैं जॉब तब्दील कर सकते हैं या कोई ऐसा ट्रांसफर चाहते थे बड़े अच्छे से जी मैं फलानी जगह ट्रांसफर हो जाऊँ वो हो सकता है काम की जगह पे सपोर्ट के साथ साथ कुछ ऐसे फ़ैसले लेंगे अब चांद गिरन के जो सूरज गिरन दोनों की के बल्कि कह लें कि इम्पैक्ट्स के बाद के ये कोई ऐसे फ़ैसले ले सकते हैं जिससे इनकी ज़िंदगी ही बदल जाएगी तो जमुनाई के लिए भी ओवरऑल जो एक चल रहा था बहुत मज़ेदार टाइम था लेकिन ये इम्पैक्ट जो है चांद गिरन का उसका वो बहुत अच्छा पड़ेगा उसके बाद अगर लीव की बात करें लीव के लिए भी आप लोग पिछले दिनों कह रहे थे कि जी ये मार्च का महीना लीव के लिए बड़ा टफ़ है जो मार्स के इम्पैक्ट आ रहे थे और सैटन के तो आज लीव के लिए अच्छा है कि उनके लिए नए जरा आमदनी बनेंगे और पैसा जमा भी होगा जो नहीं कर पा रहे थे और लीव के लिए पॉसिबल है कि अंदरून मुल्क या बैरुन मुल्क कोई सफ़र दरपेश हो सफ़र करें और मतलब ये हो सकता है कि इनको पजीराई भी मिलेगी अपनी वर्क प्लेस पे जॉब प्लेस पे और ओवरऑल समझ लें कि इनकी तरक्की और रिलुकेशन नजर आती है लियो की इस मतलब चांद गिरन और सूरज के मतलब इम्पैक्ट में तो ये इन तीन बलूज को मैं समझ रहा था कि इसका जिक्र कर दें कि इनको जो है फायदा होगा आप लोग बाकी सारे बलूज का पूछने लग जाते हैं कमेंट्स में देख रहा होता हूँ उसमें भाई जो जिन पर पॉजिटिव होते हैं मैं वो वीडियो कर रहा होता हूँ कि जिन पर उनके पॉजिटिव इम्पैक्ट हैं और जिन पे उनके नेगेटिव इम्पैक्ट्स हैं वो बता देता हूँ और जिन पे कोई इम्पैक्ट कैरी नहीं हो रहा उस तरीके से तो फिर वो मेंशन नहीं करता ये इसको इस तरीके से ना लिया करें कि जैसे अब मैंने इन तीन का जिक्र किया तो आप लोग कहेंगे आपने जी पूरा मतलब बाकी का जिक्र नहीं किया तो ये इन तीन पे अच्छे जो इम्पेक्ट्स पड़ने थे वो आपको बता दिए तो इसी के साथ इजाज़त दें अगली वीडियो में इंशाल्लाह हम नेक्स्ट मतलब आप लोग क्वेश्चंस भेजें माह मुबारक रमज़ान के हवाले से अगर कुछ चाहते हैं प्रोग्राम्स या कुछ क्वेश्चंस तो हम उस पर इन कोई सिलसिला शुरू करके इस माह मुबारक की बरकतें और जैसे कहते हैं कि फ़जल समेटने की भरपूर कोशिश करेंगे आप सब पूरी दुनिया में जहाँ भी सुन रहे हैं सबको सबसे पहले अल्लाह ताली शानदूर के तमाम फितरों से महफूज फर्माए अम्मी